देखो ये है फिजिक्स। अब देखो यहाँ पर कुछ लोग पतले से स्टील की प्लेट के ऊपर महीन रेत को अच्छे से डाल देता है और फिर रबड़ वाली स्टिक से प्लेट को घिसता है, जिससे इस रेत में एक आकार बनने लगती है। यह अलग अलग रेत की डिजाइन यह बताती है कि स्टील में साउंड का वेब कैसा है। जब इस लिक्विड में आयत की डिजाइन वाले रोड को डुबाया जाता है तब इसके अंदर एक प्रिज्म बन जाती है। देखो, जब 3 अलग अलग साइज वाले मोमबत्ती को कांच की बर्तन से ढक दिया जाता है तब बड़ी वाली मोमबत्ती पहले बुझता है, उसके बाद उससे छोटी वाली और फिर लास्ट में सबसे छोटी वाली। और हाँ, इस फोटो के लिए लाइक और सब्सक्राइब करके जाना।